को मेरे इंडिया वाले को यही पसंद पड़ता है सर, यही जंग खाई हुई आइटम ज़्यादा पसंद करते हैं। कंडीशन अच्छा है, 78 का मशीन है, आरपीएम वाला मशीन है और 70-80 ही चलेगा, दूसरा कोई चलेगा नहीं इसके अंदर। और अच्छी कंडीशन में बोला जाता है इसको, तो भी ये मिलेगा नहीं सर ये आइटम। और इसमें मैग्नेटिक कार्टेज लगा है, देखो सर इसके अंदर। इसका खोलने का कैसा है मालूम नहीं है, पर मैग्नेटिक कार्टेज है सर ये। इसमें यहाँ से 9 किल्ली भरा के यहाँ टच करनी पड़ती है, 9 किल्ली। और अच्छी आइटम है। और यहाँ बटन है, एक ही आरपीएम में 78 चलेगा, बाकी कुछ नहीं चलेगा। और इंडिया में यही रिपेयरिंग करके अपना शौक़ पूरा करते हैं लोग इंडिया में। किसी को चाहिए तो बोलो। बस पति।